ये डे 3 अपग्रेडिंग माई सेटअप। तो मैंने डेथ हैज़र लिया था, उसके बाद ये मैंने डेस्क पैड लिया है, वो वाली आपको वीडियो देख लेना। और आज मैं लाया हूँ द ओनली नाइस कीबोर्ड। मैं लाया हूँ आज हंटमैन मिनी 60% ऑप्टिकल गेमिंग कीबोर्ड। पर्पल क्लिक स्पीचेस मेरे को अच्छा लगा। ये $169 का पड़ा मेरे को। तो गाइज लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो चलो हम इसको अनबॉक्स करते हैं। आई कुड हैव तो गाइज चलो अपना कीबोर्ड अनबॉक्स करते हैं। आपको मैं अपना थोड़ा पास ले आता हूँ। हाँ, तो ये है हमारा रेजर का हंटमैन मिनी 60% ऑप्टिकल गेमिंग कीबोर्ड क्लिक स्विचेस के साथ। तो मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ। तो गाइज आपको लाइक एंड सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि गाइज प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। बहुत मेरे को महंगी पड़ी है वीडियो। $169 का है वो, 169 USD का। और तो गाइज लेट्स बिगिन। यहाँ पर एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा। यहाँ पर एक पुल करने का है, देखो गाइज आपको पुल करके दिखाता हूँ। और हाँ, ये डे 3 है अपने सेटअप को अच्छे बनाने का। मैंने माउस और कीबोर्ड और माउस पैड अपग्रेड कर लिया। चलो देखते हैं क्या है मेरे कीबोर्ड के अंदर। और हाँ, मैं अक्टूबर 6 को एक नया वो भी लूँगा। ओह गाइस, इसके साथ हमको मिला है उनकी मैनुअल और कुछ स्टिकर्स अभी मैं आपको दिखाता हूँ। पर हाँ गाइस, इसके साथ हमको एक केबल मिली है। पर मेन चीज़ गाइस, ये रहा हमारा रेजर का कीबोर्ड। मैं इसको इसके साथ क्यों कर रहा हूँ, एक बार अनबॉक्स कर लेता हूँ। बहुत हैवी है, थोड़ा सा मेटल का है ये, पर इतना हैवी भी नहीं है। मैं इसको मीडियम वो कहूँगा, मीडियम कैटेगरी में आता है। एक सेकेंड गाइस। और इसका स्टेबलाइजर भी अच्छे है। Guys, here is the keyboard. ये हमारा मेन कीबोर्ड है रेजर का। और इसके अंदर हाँ, तो रेजर मेरे को स्पॉन्सर नहीं करा है अभी तक। प्लीज़ कर लो मेरे को, मैं गरीब हो जाऊँगा रेजर के प्रोडक्ट के लिए। इसके साथ की कूलर मिला है ये नहीं पता, पर हाँ ये रही इसकी केबल। अपना रूम गंदा। और हाँ गाइज, मैं चेक करता हूँ इसके साथ कुछ और मिला है नहीं। तो एक सेकंड को आपके 1 सेकंड होगा, मेरे 1 घंटा। तो यो गाइज, आई एम बैक। तो हाँ, इस कीबोर्ड के साथ मेरे को ये सारे स्टिकर्स मिले हैं, आप देख सकते हैं। ये सारे स्टिकर्स मिले हैं।
और हाँ, यही था इस कीबोर्ड के साथ। अभी हाँ, आपने इससे पुरानी वीडियो में देखा होगा मेरे डेस्क बैठ के मेरे को अपना सारा की पीसी वीसी कहीं और रखना पड़ा था। तो हाँ, अभी मैं इसको लाऊंगा और आपको दिखाऊंगा इसकी लाइटिंग कैसे है। पर हाँ, इसके अंदर ना आप देखो, आओ इधर, 3 मोड है हाइट के। ये है 0 डिग्री, ये है 0 डिग्री वाला मोड, और ये है 6 डिग्री वाला मोड। गाइस क्या करूँ मैं, कैसे दिखाऊँ? हाँ, ये है 6 डिग्री वाला मोड। और फाइनल द लास्ट वाला 9 डिग्रीज वाला मोड मैं आपको दिखा देता हूँ। और रेजर ने वीडियो स्पॉन्सर नहीं करी, मेरे पैसे लगे हैं। और हाँ, ये देखो फाइनल ऐसा है। तो मैं तो इसको डिफ़ॉल्ट में रखूँगा क्योंकि आई एम स्वेटी गेमर। ये टूटेगा तो नहीं गाइस। और हाँ, इसके नीचे ऐसे रबर वाली ग्रिप है, तो हाँ, और ये ऐसे क्लिक होकर अंदर चले जाते हैं। ऐसी साउंड टेस्ट। और हाँ, इसके साथ ये केबल मिलती है, बड़ी लंबी केबल है। और हाँ, इसके यहाँ पर कवर मिलते हैं। और ये है कीबोर्ड में जाने का। और ये है तुम्हारे कंप्यूटर या पीसी में जाने का। तो अभी मैं अपने कंप्यूटर को कनेक्ट कर RGB दिखाता हूँ। आपके ये 2 सेकंड है, मेरे दोबारा 2 घंटे है। चलो अभी मैं करता हूँ वीडियो पॉज। तो यो गाइस, मैंने अपना पीसी वीसी सेट कर लिया। तो हाँ, मैं आपको अभी दिखाता हूँ क्या है ये कंप्यूटर। कंप्यूटर नहीं, कीबोर्ड। मैं भूल गया यार। फिर अब पीसी ओपन कर लेते हैं। हाँ, तो हाँ गाइस, ये देख, इसके ना, एक सेकेंड, इसके ना बहुत सारे मोड है। ये इसका क्रोम वाला मोड, मैं अपनी लाइटिंग ऑफ कर लेता हूँ। ये है इसका क्रोम वाला मोड, इसके अंदर लाइट चेंज करता रहता है। और हाँ, ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। क्या साउंड है। तो हाँ, ये है इसका फर्स्ट मोड, हमको ये दबाना है। और ओ भाई, इससे तो लाइटिंग चेंज होती है। हाँ, ये था इसका गाइस फर्स्ट मोड। सेकंड मोड दिखाता हूँ आपको। इसका सेकंड मोड है ये लाल लाइटिंग, लाल येलो क्रोम। इसका सेकंड मोड भी ऐसे क्रोम जैसा है। पर इसका फाइनल, अब इसके थर्ड मोड देखो। इसका थर्ड मोड है फुल ब्लू। पर हाँ, अगर हम इसको दोबारा क्लिक करते हैं ना थर्ड वाले में, देखो अभी ये रेड हो गया। अब मैं दोबारा करता हूँ, अब ये वो हो गया। और हाँ, इसका फोर्थ मोड है ये वाला RGB, नहीं स्लो RGB। इसका फिफ्थ मोड है ऐसे RGB, 7, 6। एक सेकेंड,
सेकंड गाइस, गलत तो नहीं कर रहा, एक सेकंड रुको गाइस। तो यो गाइस मैंने ये सारी चीज़ आपको गलत बताई थी। हाँ, ये देखो फीन कंट्रोल, ये फर्स्ट मोड जो है ऑफ। इस फर्स्ट मोड के अंदर नो लाइटिंग। सेकंड मोड दिखाता हूँ। सेकंड मोड है ऐसा, ये एक ही कलर रहेगा, ठीक है। और अगर हम इसको दोबारा प्रेस करते हैं तो RGB नहीं, उसके बाद दूसरा कलर आ जाता है, ठीक है गाइस। ऐसे अभी रेड आ गया। अभी मैं आपको थर्ड मोड दिखाता हूँ। थर्ड मोड है ऐसा, ओ सॉरी, मैंने ऐसा आता है वो थर्ड मोड। लाइट ऑन हुई, लाइट बंद हो गई, लाइट ऑन हो गई। और हाँ, अगर हम इसको दोबारा क्लिक करते हैं, अब ये है फोर्थ मोड, दो है नॉर्मल RGB, और अब आता है फिफ्थ मोड। फिफ्थ मोड है ऐसा स्लो RGB, और फिफ्थ मोड देख लिया। सिक्स्थ मोड ऐसा है, प्रेस करा कलर आ गया। देखो एक एक की प्रेस करूँगा ना कलर आएगा, जौन सी मैं की प्रेस करूँगा उसमें कलर आएगा। देखो कलर रहा ना इसमें। और अब सेवंथ फाइनल मोड, और सेवंथ फाइनल मोड है ऐसा, ये कहीं पर भी रैंडम लाइट जलती रहेगी। तो इसमें से आपका फेवरेट क्या था? तो आज की गाइस वीडियो के यही था। बाय।